हेलो दोस्तों, तो नाउ वी हैव द वर्लपूल 8 kg वॉशिंग मशीन, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन रहने वाली है। इसमें आपको 1400 आरपीएम हाई स्पीड मिलेगी। 5 स्टार रेटिंग की ये वॉशिंग मशीन है। इसमें आपको 4 ईयर की कंप्रहेंसिव वारंटी प्लस 10 ईयर्स की वारंटी या बॉस मोटर के साथ मिलेगी। देखिए एक बारी दिखा, वॉशिंग मशीन मिल जाती है। इसकी कीमत जो है 15,500 रुपये रहने वाली है। अभी स्पेशल डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, तो इसमें आपको ये वॉशिंग मशीन 14,000 रुपये की मिल जाएगी। तो इस वॉशिंग मशीन को खरीदने के लिए आपको आना है मोहित कम्युनिकेशन, वैशाली सेक्टर 1, गाजियाबाद।